Good morning, children. Today we'll start lesson number 12, The Little Duckling, from your course book. Before you read, you have to do this simple exercise. Circle the bird that is the odd one out in the picture given below. Do you know its name? Out of all these birds, which one is looking different? Which is the odd one? Yes, this white bird. This is a duck. Now read a story about a young bird. A duck makes her nest under some leaves. There was a duck. It made its nest under some leaves. She sits on the eggs to keep them warm. फिर वो उन एग्स पर थोड़ा हल्के से बैठती है ताकि उनको वार्मथ मिले, गर्माहट मिले. At last the eggs break one after the other. Little ducks come out. फिर जब वो एग्स धीरे धीरे क्रैक होते हैं, टूट जाते हैं, तो उसमें से छोटी छोटी डकलिंग्स निकल के आती हैं. Only one egg is left. It is a very big one. लेकिन एक एग रह जाता है और वो बहुत बड़ा एग है. उसमें से डकलिंग अभी नहीं निकलती. At last it breaks and out comes a big ugly duckling. फाइनली वो भी टूट जाता है एग और उसमें से एक बहुत बड़ी अगली, जो बिल्कुल सुंदर नहीं है, गंदी सी दिखने वाली डकलिंग निकलती है. What a big duckling, says the old duck. He does not look like us. If he does not like the water, he is not a duck. तो वो मदर बोलती है, ओहो कितनी बड़ी डकलिंग है ये, और ये हमारे जैसी भी नहीं लगती. अगर इसको पानी पसंद नहीं आया तो इसका मतलब ये डक नहीं है, क्योंकि डक्स को तो वाटर अच्छा लगता है और वो वाटर में स्विम भी करती है. The next day the mother duck takes her ducklings to the pond. Next day मदर अपनी डकलिंग्स को पॉन्ड पर लेके जाती है. Splash, splash. The mother duck is in the water. मदर डक वाटर में जाती है, आवाज़ आती है पानी की, splash. Then she calls the ducklings to come in. फिर वो अपनी डकलिंग्स से कहती हैं, अंदर आ जाओ, सब आ जाओ पानी में. They all jump in and begin to swim. सारी डकलिंग्स जो हैं पानी में जंप करके स्विम करना शुरू कर देती हैं. The big ugly duckling swims too. और उनके साथ वो जो अगली सी डकलिंग थी, गंदी सी, वो भी स्विम करती है. The mother duck says, he is my own little duck. He will not be so ugly when he is bigger. मदर डक कहती है, अरे ये तो पानी में स्विम कर रहा है, ये तो मेरी ही डक है, मेरा ही प्यारा बच्चा है, बड़े होकर ये इतना गंदा नहीं लगेगा और सुंदर हो जाएगा. All the animals laugh at the little duckling. The poor duckling is very sad, so he runs away. जितने भी एनिमल्स होते हैं वो जब भी उस डकलिंग को देखते थे तो उसकी हंसी उड़ाते थे, ये तो कितना बदसूरत है, दिखने में कितनी गंदी है. वो बेचारी बहुत दुखी होती थी, बहुत सैड फील करती थी और वहाँ से भाग जाती थी. तो वो एक दिन वहाँ से चली ही गई. He sees a big pond. He says, I will have a good swim. तो उसको एक बड़ा सा पॉन्ड दिखाई देता है. वो कहती है, मैं यहाँ पर आके यहाँ पे मैं स्विम करूँगा. But all the animals there laugh at him. He hides in the bushes. बट वहाँ जितने एनिमल्स थे वो सब उसे देख के हंसने लगते, तो वो झाड़ियों में छुप जाता है. द समर गोज बाय. गर्मियों का मौसम निकल जाता है. देन द लीव्स फॉल एंड इट इज़ वेरी कोल्ड. फिर विंटर्स आती हैं, सर्दियाँ. सर्दियों में कुछ पेड़ों की पत्तियाँ झड़ जाती हैं, गिर जाती हैं और बहुत ठंड पड़ती है. और उसके बाद आता है स्प्रिंग. At last it is spring. The birds sing, the duckling is big now.
तो जब स्प्रिंग आता है चारों तरफ फ्लावर्स खिलते हैं, बर्ड्स गाती हैं, खुश होती हैं, मौसम बहुत अच्छा हो जाता है। तो फिर जब स्प्रिंग का मौसम आया तो वो जो डकलिंग है वो बाहर निकला और अब वो बड़ा हो गया था। वन डे ही फ्लाइज फार अवे। एक दिन वो उड़कर बहुत दूर जाता है। सून ही सीज 3 white swans in the lake। वहाँ पर वो एक लेक पे जाता है जहाँ उसे 3 swans दिखती हैं। स्वैन्स भी डक के जैसी ही बर्ड्स होती हैं और बहुत सुंदर होती हैं। ही सेज दे आर सो ब्यूटिफुल, विल दे लाफ एट मी। कहता है देखो कितनी सुंदर बर्ड्स हैं, पर क्या ये भी मुझ पर हंसेंगी बाकी सबकी तरह। ही पुट्स हिज हेड डाउन टू द वाटर। व्हाट डज ही सी? फिर वो अपना सिर झुका के नीचे पानी में देखता है और क्या दिखाई देता है? He sees himself in the water, but he is not an ugly duck. He is a beautiful white swan. पानी में जब वो देखता है तो उसे अपनी इमेज दिखाई देती है, जैसे हमको मिरर में दिखाई देती है ना अपनी ही इमेज। और वो देखता है कि वो तो अब बिल्कुल बदसूरत नहीं रहा, अगली नहीं रहा, अब तो वो बहुत सुंदर वाइट स्वान बन गया। The other swans come to see him. और इतना सुंदर था कि जो लेक में स्वान्स थी वो उसे देखने आती हैं। The children say, "Oh, see the lovely swans. The last one is the best." वहाँ पे जो बच्चे होते हैं लेक के पास वो कहते हैं देखो देखो कितनी सुंदर अच्छी स्वान्स हैं और जो लास्ट वाली है वो सबसे अच्छी है। And they give him bread and cake. The little duckling is happy. तो बच्चे उसे ब्रेड और केक देते हैं और वो अपनी तारीफ सुनकर वो लिटिल डकलिंग बहुत खुश हो जाते हैं। So what did you learn from this story? We should not make fun of anyone. हमें किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, चाहे वो दिखने में कैसा भी हो। Okay? So that's all for today. Thank you.